साइड में कर लेना, साइड में कर लेना। हमारी पोती है, देखो पानी पकड़ा रही है। अबे सारे शौक आज ही पूरे करेगा। नया दिन, नई शुरुआत, नया ब्लॉग। तो आज मेरे को एक बार छतरपुर जाना है, क्योंकि वहाँ मेरे बड़े भाई साहब रहते हैं, तो उनके पड़ोस में एक डेथ हो गई है। वो पड़ोसी हमारे यहाँ भी आता है, तो काफ़ी अच्छा मेल जोल है, तो उनके पास जाना है। और बड़े भाई की फैमिली से भी मिल पाऊँगा मैं आपको वहाँ पे। और फिलहाल चाय बनाते हैं, चाय पीते हैं, और अपने डेली रूटीन तो आपको मैं दिखाते रहता हूँ। चाय में उबाल आ गया है, चाय हो गई है अपनी तैयार। चलना है तो थोड़ी देर ही अखबार पढ़ेंगे, ज़्यादा देर नहीं, थोड़ी देर में चाय खत्म हो फिर चलते हैं। नया अखबार हो गया है पूरा, चाय पीनी है। अब हाथ धोकर ये पहले एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, पहले एक्सरसाइज करेंगे। ले भैया, छतरपुर के लिए निकल चलते हैं। और वो काम भी जरूरी होते हैं। एक मिनट, एक मिनट। हेलो, साइड में कर लेना, साइड में कर लेना। इधर ले आइए ना। अच्छा, इसका फादर था होगा। लो ये देख लीजिए, ये आ गया छतरपुर मंदिर। ये देखिए, ये छतरपुर मंदिर है, और देख लीजिए ऊपर का। लो जी, पहुंच गए हैं यहाँ पर। पानी दे। तो ये हमारी पोती है, देखो पानी पकड़ा रही है। हम छतरपुर आए हुए हैं, और ये इनका भाई है छोटा सा। हेलो तो बुलवा दो। हेलो बोलो, अरे स्माइल पे बुलवा दो। बोलो हेलो। हेलो बोलो। बाले हाँ, आगे आगे बोलो हेलो। बाले। छुट्टी चल रही है। यस। पटवारी ज़्यादा डरा दिया। वो चिमड़ी डाल के है। ठीक है। वो रेड आ गया उसमें। हाँ? रेड आ गया उसमें। उसको मत देख, उसको भूल जा तू।
वो मेरा काम है अपने आप रिकॉर्ड पे पटवार उसकी तरफ देखेगी तो मैं वो नहीं डालूंगा। इतनी गर्मी हो रही, पैसा के पीछे भाग रहा, आराम करने का। हाँ इसलिए थोड़ी देर में चला लेंगे रहने दे। इसके पीछे मैग्नेट फिर ये ऐसे लगा। हाँ क्लिप है इसमें, मैग्नेटिक क्लिप। अच्छा गाना मैं लगा नहीं सकता ना, थोड़ा दूर जा, ये नजदीक से नहीं आ। हेलो, मेरा नाम पहल है और आज मैं ये बताने वाली हूँ कि हाँ कि बोलो, आप भी बोलो। ये चिराग नहीं इतना नजदीक नहीं, थोड़ा दूर हो, बस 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 बस। ये चिराग आजकल बहुत शैतान होने वाला है। आजकल बहुत शैतान हो चुका और हाँ तो दोस्तों अब हम निकल पड़े हैं वापस घर की तरफ, भरथल। अबे सारे शौक आज ही पूरे करेगा। एक है थेरेपी सेंटर है, तो मेरे गर्दन में कुछ पेन हो रहा था तो मैं यहाँ पर आया हूँ। हमारे मित्र हैं एक जो यहाँ छोटा सा थेरेपी सेंटर खोले हुए हैं, तो इनके पास आया हूँ। अभी देखो क्या करते हैं, तो आप देखते रहिए प्लीज। हो गया। पहले से बेटर है। हाँ बढ़िया बढ़िया। ये आवाज सारी ना डाल दूँ मैं इसमें। जी एडजस्टमेंट की थी ना वो साउंड। दोस्तों मैं घर पे आ गया हूँ थेरेपी करा के गर्दन की, अब काफ़ी रिलीफ मिला हुआ, आराम मिल रहा है। और जुड़े रहिए राइडर नाना के साथ, मेरा डेली का ब्लॉग देखते हुए नई नई चीज़ें आपको मैं एक्सपेरिमेंट कराता रहूँगा। तो मिलते हैं नए और एक अलग ब्लॉग में। धन्यवाद।